बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। के फूड में खुशामदीद। क्या हाल है नाजरीन, कैसी उम्मीद रखते हैं आप खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो नाजरीन, गर्मी का मौसम है और गोश्त और चिकन से बंदा उकताक जाता है। चलो मैंने कहा आज मैं सब्ज़ी बना लूँ। तो आज बनाने लगी हूँ मैं आलू और शिमला की सब्ज़ी अपने स्टाइल से। तो सबसे पहले मैंने लिए हैं आलू। ये हाफ़ के जी आलू हैं। इसको मैंने इस तरह से कट करके वॉश कर लिया है। 7 से 8 अदद मैंने टमाटर लिए हैं, इसकी भी कटिंग कर ली है इस तरीके से। 2 अदद मैंने शिमला लिए हैं, इसको भी इस तरह से कट कर लिया है। एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया है, उसकी भी इस तरह से कटिंग करके वॉश कर लिया है। 1 टेबल स्पून में इसमें लहसुन का पेस्ट लिया है और 2 इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का, इसको इस तरह से कट कर लिया है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि इसमें कौन से मसाले जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है 1 टेबल स्पून सूखा धनिया, इसको मैंने इस तरह से मोटा मोटा सा कूट लिया है। 1/2 टेबल स्पून मैंने इसमें लिया है अजवाइन। 1/2 टेबल स्पून इसमें लिया है कुटी लाल मिर्च। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें ली है पिसी लाल मिर्च। 1/2 टेबल स्पून मैं इसमें नमक लिया है। 1/2 टेबल स्पून इसमें मैंने हल्दी पाउडर लिया है। 1/2 टी स्पून मैंने इसमें लिया है कलौंजी और 1/2 टी स्पून मैंने इसमें ली है कसूरी मेथी। तो ये मैंने लिया है ज़ीरा, ये भी है 1 टेबल स्पून। और ये 1/2 टी स्पून इसमें मैंने लिया है गरम मसाला। 1/2 टी स्पून मैंने इसमें लिया है ज़ीरा पाउडर और 1 टीस्पून मैंने इसमें लिया है सौंफ और एक मैंने किनोर की क्यूब्स लिए है और एक बाउल भर के मैंने इसमें ऑयल का लिया है। तो चलिए नाजरीन, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पतीला मैंने रख दिया है और फ्लेम मैंने ऑन कर दी है चूल्हे की। सबसे पहले इसमें जाएगा ऑयल। तो नाजरीन, इसमें से मैं थोड़ा सा प्याज मसाला बनाने के लिए इसमें शामिल करूँगी, बाकी प्याज मैं बाद में ऐड करूँगी। इसको हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे मसाला बनाने के लिए। देखिए प्याज ब्राउन हो गया। सबसे पहले इसमें जाएगा ज़ीरा, इसको हल्का सा हम फ्राई करेंगे। साथ ही इसमें शामिल करेंगे हम लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे सारे मसाले, भूनेंगे मसालों को। नाज़रीन, ये गरम मसाला मैंने रख दिया, इसको एंड में शामिल करूँगी। मसालों को अच्छे से भूनेंगे ताकि इसमें अच्छी स्मेल आ जाए। यहाँ पे अपने एक और दूध भी शामिल करूँगी। मजे का मसाला हमारा भून चुका है। अब इसमें जाएंगे टमाटर। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे, इसको कवर कर लेंगे। तो चलिए चेक करते हैं अपने टमाटर। देखिए टमाटर हमारे गल गए हैं। अब इसमें हम आलू शामिल करेंगे। सारे आलू इसमें शामिल कर लेंगे। इसमें जाएगी शिमला। नाजरीन, ये बहुत नमकीन सब्ज़ी बनती है, आप बनाइएगा, यकीन मानिएगा बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आपके पास अचार गोश्त मसाला हो तो आप हाफ चम्मच इसको भी इसमें शामिल कर लें, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये अपनी अदरक शामिल करेंगे।
थोड़ी भुनाई करेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें मसाले शामिल कर सकती हैं, नमक चेक कर सकती हैं, अगर कम ज़्यादा हो तो नमक कम हो तो आप इसमें और शामिल कर सकती हैं। ये जाएगा इसमें पानी, 1 कप मैंने डाला है, तकरीबन इसमें 1 कप पानी और जाएगा। चलें कवर करते हैं इसको, मिलते हैं 15 से 20 मिनट के बाद। तो सॉरी नाजरीन, प्याज डालना मैं भूल गई थी, तो मैं अपना प्याज भी इसमें शामिल करूँगी जो मैंने कटिंग करके रखा हुआ था। तो 15 मिनट हो गए हैं, तो चेक कर लेते हैं हम इनको। सब्जियां गल गई हैं, तो थोड़ा टाइम और लेंगे, तो 10 मिनट के लिए हम इसको और छोड़ देंगे। तो चलिए नाजरीन, 10 से 15 मिनट मैंने इसको और पकाया। आलू अच्छे से देखते हैं गल गए हैं कि नहीं, चेक करते हैं। ये देखें हमारे गल गए हैं। बीच में मैंने इसको 1-2 दफ़ा चेक किया था, तब ये सब थे। और माशाल्लाह हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है, तो इसको आप डिश आउट करते हैं। तो देखिए नाजरीन, कितने मज़े की हमारी शिमला आलू की सब्ज़ी बन के तैयार है। बेहतरीन टेस्टी चटनी भी बनाई है हमने साथ। तो ये हाफ नींबू जो मैंने आपको बताया था, ये इसमें हम इसके ऊपर डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत मज़ेदार हो जाएगा। नाज़रीन, आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और नए देखने वाले सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।